हेलो दोस्तों आप सभी को राम राम सीता राम कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूँ कि आप सब मस्त और स्वस्थ होंगे और आप लोग का परिवार भी स्वस्थ होगा तो दोस्तों आज की इस एपिसोड में हम सबसे महत्वपूर्ण वीडियो के बारे में बात करेंगे और बात करने के साथ साथ आपको उस चीज़ के बारे में हम दिखाएंगे भी किस तरीके से करना है तो आज का जो एपिसोड होगा एपिसोड फाइव इसमें हम आपको जो सबसे काफ़ी लोग जो होते कन्फ्यूज में होते कि इसको सफ़ेद मछली की जो खेती करते हैं उनको खेती करने से पहले लगाने के लिए कटिंग करना होता है तो कटिंग किस तरीके से करना है तो चलिए आप आज के इस एपिसोड में आप लोग को बारीकी से बिल्कुल हर चीज़ आपको दिखा के दिखा के और बता के किस तरीके से कटिंग करना है कटिंग करने के टाइम पे क्या सावधानी बरतनी होती है और कटिंग करने का जो सही तरीका क्या है वो आज इस एपिसोड में इस वीडियो के जरिए पूरा हम आपको बताने वाले हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो को लाइक करें और ज्यादा, ज्यादा करें, से ज्यादा लोगों तक शेयर करें जिससे हमारे जो काफी सारे किसान भाई हैं जो सफेद मूसली की खेती तो करते हैं पर जानकारी से वंचित रहते हैं सही जानकारी ना होने के कारण वो अच्छे से काम नहीं कर पाते हैं क्योंकि पूरे यूट्यूब में मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि मेरे जैसा स्टेप बाय स्टेप वीडियो के जरिए जानकारी देने वाला कोई नहीं है ठीक है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो को लाइक करें और हमें सपोर्ट करें तो चलिए फिर हम स्टार्ट करते हैं कि सफेद मछली की जो कटिंग करना है वो किस तरीके से करना है ठीक है और एक चीज़ और दोस्तों कि बताना चाहूंगा कि काफ़ी सारे किसानों के हमारे पास फोन आ रहे हैं कि सर हमने खेत तो रेडी करके रख लिया है पर अभी हम बीज अभी नहीं मंगाना चाह रहे हैं एक हफ्ते बाद दस दिन बाद मंगाएंगे तो ऐसा कभी ना करें दोस्तों क्योंकि काफ़ी सारे किसान भाई पिछले साल भी हमारे साथ ऐसा हुआ था काफ़ी लोग के कॉन्टेक्ट में तो थे खेत भी रेडी करके रखे थे और कुछ अमाउंट नहीं किसी के पास जमा किया था बीच के लिए और उन्होंने सोचा तत्काल तुरंत ले लेंगे ठीक है तो ऐसा नहीं होता है लास्ट टाइम पे फिर कोई नहीं देता दोस्तों क्योंकि एक बार जिसका लगाने का काम स्टार्ट हो जाता है फिर कोई देता नहीं है ठीक है और फिर अगर आपने प्लान बना दिया लगाने का तो फिर लेके रख लीजिए क्योंकि वहां भी रखा रहेगा और आपके पास भी रखा रहेगा ठीक है तो यही चीज बताना चाह रहा था तो काफी लोग जो है मेरे पास इतने सारे फोन आ रहे थे दोस्तों मुझे अब बीज लेना है लेना है तो डिसीजन तो लेते हैं लेना है पर कॉल पे खाली दस बार फोन करेंगे एक बार दिन में कि ये ऐसा वैसा तो ऐसा नहीं करना दोस्तों क्योंकि इसमें देखिए मेरे पास ना काफ़ी सारे पचास से साठ फोन आते डेली के डेली और आप एक ही चीज को बार बार परेशान करेंगे तो फिर अच्छा नहीं लगता है ठीक है जानकारी के लिए फोन करिए मैं मना नहीं करता हूँ पहले तो वीडियो देखिए वीडियो देखने के बाद फिर अगर कन्फ्यूजन है तो फोन करिए मुझे ठीक है बाकी काफ़ी सारे लोग हैं जो दो दो तीन तीन महीने से फ़ोन कर रहे हैं बीच के लिए लेकिन डिसीजन अभी तक नहीं ले पाए कि लेना है कि नहीं लेना है तो उन सभी के लिए मैं बताना चाहूंगा कि अगर डिसीजन लेना है तो फाइनली डिसीजन ले लीजिए अब लास्ट टाइम चल रहा है फिर बीज लास्ट में नहीं मिलेगा तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं और वीडियो पूरी जरूर देखें किस तरीके से कटिंग करना है पूरा बारीकी से हर चीज बताने वाला हूं मैं तो ये हम गुच्छे हैं हमारे हाथ में देखिए ये ये कटिंग करके आपको दिखाएंगे देखिए बड़ा गुच्छा भी लिया हमने छोटा भी लिया और बड़ा भी लिया और ये छोटे छोटे हैं इनका क्या करना है ये ये भी हम बताएंगे ठीक है तो वीडियो में बने रहे वीडियो पूरी जरूर देखें और ठीक है और दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें ठीक है तो फिर आपको ये कटिंग करके हम दिखाते हैं किस तरीके से कटिंग करना है आइए फिर हम टेबल की तरफ लेके चलते हैं क्योंकि इसको कटिंग करना है और दोस्तों कटिंग किस चाकू से करना है वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ देखिए ये जो ये चाकू है ये हमारे पास चार चाकू है और भी है ठीक है तो इस तरीके से कि मार्केट में हर मार्केट में मिलता है हर जगह पर और ये अच्छा इसमें बार बार इसको धार भी निकाल सकते हैं इसमें अच्छा चाकू है इन्हीं चाकुओं से अब कटिंग करना है और चलिए आप लोग को हम इन्हीं चाकुओं से कटिंग करके दिखाते हैं फिर तो दोस्तों आप लोग को इस तरीके से एक छोटा सा लकड़ी ले लेना है और देखिए ये है इन इनको हम सबको कटिंग करके आपको दिखाएंगे इसलिए हमने सब साइज लिए हैं छोटे भी हैं इनका क्या करना है हर तरीके के हमने कंध लिए हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपको इसको किस तरीके से कटिंग करना है अब ये देख सकते हैं ये जो हमारे पास है इसमें तीन दो छ फंगर हैं तो इसको किस तरीके से कटिंग करना है ठीक है तो इसको क्या करना है इस तरीके से यहाँ पे चाकू लगाया और ये इसको बीस से इस तरीके से कटिंग कर लिया तो अभी ये जो है इसको सिंगल ही रहेगा ठीक है तो ये कटिंग हमारी एक रेडी है और इसमें अभी आप लोग का दिमाग में चल रहा होगा कि ये जो अंकुर निकला है इसका क्या करना है इसको तोड़ देंगे तो भी चलेगा नहीं तो कटिंग करने के टाइम पे ये लगा रहेगा ठीक है तो ये कटिंग हो गई है इसमें से आप एक और कटिंग कर सकते हैं लेकिन हम नहीं कर रहे हैं ठीक है तो इस तरीके से कटिंग हो गई और ये जो छोटा है इसको नहीं कटिंग करना है इसको इसी तरीके से रहने देना है ठीक है अभी ये छोटा आपको दिखाते हैं कटिंग करके इसको देखिए बीस से इस तरीके से करना है ये जो क्राउन है ये जो सर का हिस्सा होता है वो हर फंगर में साथ में इस तरीके से होना चाहिए ठीक है तो इसी तरीके से इसकी कटिंग होती है ये इस तरीके से इसको इतना ही हम रखेंगे ठीक है अब दिखाते हैं ये जो बड़ा फंगर है इसको आप किस तरीके से कटिंग कर अभी इसमें ये सर आप तोड़ दीजिए अंकुर नहीं भी तोड़ेगा तो कुछ चलेगा अब इसको क्या है फर्स्ट में जब बड़ा फंगर होता है तो इस तरीके से इसको बीच में ऐसा रख के और ऐसा सर के साथ इस तरीके से कटिंग करते हैं देखिए ठीक है इस तरीके से कटिंग की हमने और अभी इसमें से ये फिर हम देखिए तो ये हमारे कटिंग हो गई है ये जो क्राउन है ये सर है सबके साथ ऐसा होना चाहिए इस तरीके से देखिए हमारी ये इस तरीके से कितने बढ़िया तरीके से हम कटिंग कर रहे हैं और आप लोग को इतना बढ़िया तरीके से दिखा रहे हैं कि आप लोग अच्छे से सीख जाएं ठीक है इसमें से अभी देखिए ये जो दो साथ में ये छोटा छोटा है इस तरीके से आपको अगर ये टूट रहा है तो चांस है तो उसको आप एक साथ में यहाँ से कर सकते देखिए ये जो है ठीक है तो ये कटिंग हो गया अभी ये चार है तो इसमें से भी आप एक कटिंग और कर सकते हैं देखिए ये।, ये ये जो क्राउन है इसमें है ये जर्मिनेशन होगा ठीक है इस तरीके से तो दोस्तों देखिए इस तरीके से हमने बड़ा छोटा सब कटिंग करके दिखाया आपको इस तरीके से रखा ये जो छोटे हैं इनको कटिंग नहीं करना है ठीक है सिंगल जर्मिनेशन होगा ठीक है ऐसा दो और तीन का कटिंग करना है अब ये ये जो है इसको किस तरीके से कटिंग करेंगे ठीक है छोटा था तो आसानी से कटिंग कर लिया लोग अब काफ़ी लोग सोचते हैं कि इतना बड़ा है इसको कैसे कटिंग करें तो इसको चलिए दिखाते हैं किस तरीके से कटिंग करना है इस, इसको यहाँ से क्राउन के इसके से फंगर के बीच में से इस तरीके से इसको रखना है और इस तरीके से कटिंग करना है ठीक है देखिए कटिंग हो गया अब दोस्तों एक चीज़ और है कि ये ये इसका सर कट गया है इसमें कुछ नहीं है तो ये जर्मिनेशन नहीं होगा इसको हम अलग कर देंगे वो जर्मिनेशन होगा ही नहीं जिसका सर कट गया वो नहीं होगा थोड़ा बहुत तो हो जाती है, है इस तरीके से खराब देखिए इस तरीके से आप इस तरीके से कटिंग करना है देखिए ये हर में सर है अब इसमें ये चार है तो इसका ये तंदुरुस्त है इसमें से आप और एक बार और इस तरीके से कटिंग कर सकते हैं देखिए ये जो होगी कटिंग ये कटिंग आपकी सारी जर्मिनेशन होगी ठीक है और ये है इसको इसी तरीके से रहने दीजिए ठीक है तो इस तरीके से कटिंग करना है जैसे ये कट जाता है थोड़ा बहुत तो वो जर्मिनेशन नहीं होता तो देखिए इसी तरीके से आप लोग को सारी कटिंग करनी है देखिए इस तरीके से लकड़ी पर रख लेना है और ये चाकू देखिए किस तरीके कितना अच्छा बेहतरीन चाकू है मार्केट में बहुत मिल जाता है देखिए इस तरीके से कटिंग करना है ये जो कटिंग है ये परफेक्ट कटिंग है इसी तरीके की आपको कटिंग करनी है ठीक है तो आप लोग अच्छे से इस वीडियो के जरिए समझ गए होंगे किस तरीके से कटिंग करना है देखिए सभी में क्राउन दिख रहा है ठीक है और दो और तीन कटिंग है इसमें क्या होता है दो तीन कटिंग करने से क्या होता है आपका कोई भी पौधा जमीन के अंदर खत्म नहीं होगा पूरा बाहर निकलेगा मतलब क्या है ना काफी लोग हैं जो एकदम छोटी कटिंग करते हैं तो वो इस तरीके की कटिंग कर लेते हैं एकदम जैसे समझो इसमें से भी दो कर दिया तो फिर वो क्या हो जाता है कि उसमें मिट्टी अगर ज्यादा आ गई उसके ऊपर तो फिर वो फोर्स नहीं लगा पाता बाहर निकलने के लिए तो इस तरीके से ये जो हमने कटिंग करके दिखाई है यही कटिंग आपको इसी तरीके की कटिंग करनी है ठीक है तो देखिए सबसे मुझल कटिंग करने का बेहतरीन तरीका इस तरीके से आपको कटिंग करना है ठीक है इस, इसी तरीके से अगर आप कटिंग करेंगे तो आपका सारे पौधे अच्छे से जर्मिनेशन होंगे ये देखिए चाकू है कटिंग करने के लिए इस पे लकड़ी के पे रख के कटिंग करते हैं ठीक है इस तरीके से आपको बहुत अच्छे से सारे सभी में सर होना चाहिए क्राउन होना चाहिए जो कटिंग की हुई है तो सारे जर्मिनेशन होंगे अगर इनका क्राउन कट गया है तो ये जर्मिनेशन नहीं होंगे ठीक है बाकी जिसका क्राउन है सर है सारे जर्मिनेशन होंगे देख सकते हैं कितना बेहतरीन तरीके से हमने आपको दिखाया कट तो दोस्तों आप लोगों ने वीडियो में देखा होगा पूरी सारी वीडियो में कितने अच्छे तरीके से हमने आपको कटिंग करके दिखाया है देखिए इस तरीके से सारा कटिंग सभी में एक राउंड है ठीक है तो इसी तरीके से आप, तो आप लोग को भी कटिंग करना है और वीडियो अच्छी लगी होगी आप लोगों को क्योंकि मैंने बड़े बेहतरीन तरीके से आप लोगों को कटिंग करके दिखाया है छोटे से छोटा कंद भी बड़े से बड़ा कंद भी और जो छोटा है वो भी आपको दिखाया है और सिंगल जो है उनका क्या करना है वो भी हमने आपको बताया है ठीक है इस तरीके से ये सभी में एक राउंड होना चाहिए जो इसको सर बोलते हैं ठीक है दोस्तों तो ठीक है इस तरीके से आप लोग को कटिंग करना है और ये जो कटिंग करने के बाद फिर इसको आगे क्या करना है आने वाले फिर दूसरे एपिसोड में एपिसोड सिक्स में हम आपको बताएंगे किस तरीके से इसको लगाना है ठीक है तो उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट एपिसोड में अच्छी जानकारी के साथ तब फैल सभी को राम राम सीताराम